दरियाई घोड़ा हिप्पोपोटामस एक विशाल स्तनपायी प्राणी है जो अफ्रीका का मूल निवासी है। प्राणी विज्ञान की दृष्टि में यह सूअरों का दूर का रिश्तेदार है। वह 4 टन भारी होता है। दरियाई घोड़े की चमड़ी खूब सख्त होती है। उसकी चमड़ी को हीरा चमकाने के प्रयोग में लाया जाता है। यह लगभग 30 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से भाग सकता है। नए शोध में शोधकर्ताओं ने पाया है कि यह व्हेल की ज्यादा करीबी प्रजाति है।